बात है मोनू भाई, खांसी उठ रही है यार बहुत तेज। वो दवाई न ली कहीं से? अरे दवाई ले ली, सारे डॉक्टरों से ले ली, पुराने डॉक्टर से भी दवाई ले ली, कुछ नहीं हो रहा दवाई में। अब तो कोई और कहीं से इलाज करवा यार। अरे यार कहाँ से कराऊं, तुम ही बता दो यार, बताओ। अरे यार फायदा ना हो रहा कहीं से? कहीं से भी फायदा ना हो रहा है यार, तुम ही बताओ। यार तूने मिस्टर को ना बताया, ऐसी कोई बीमारी जो मेरे मिस्टर बाहर हो? अरे यार मोनू भाई, ऐसी दवाई बताओ जिंदगी में खांसी ना हो। हाँ मोनू भाई ऐसी दवाई। एक काम कर, दुकान पे से ना चूहे मार दवाई लेके खा ली तू। अब होगी ना जिंदगी में खांसी कभी। जाओ, मैं ना पूछ रहा तुमसे दवाई ववाई।